तो गाइस मैं आपको बताते चलूँ कि ये एक यूट्यूबर है प्रगति वर्मा, और इनको जो है इनके शॉर्ट चैनल पे इनके जब 10 मिलियन सब्सक्राइबर्स होते हैं तो ये इनको गोल्डन प्ले बटन मिलता है, और इनको गोल्डन प्ले बटन यूट्यूब की तरफ से मिला है। तो ये बहुत ही खूबसूरत है और ये इनको यूट्यूब की तरफ से मिला है इनके शॉर्ट्स में। तो ये बहुत ही अच्छे ब्लॉग्स बनाती है। पर्सनली मैं भी इनको सपोर्ट करती हूँ, मैं इनकी बहुत बड़ी फैन भी हूँ। तो ये इनको मिला था और ये इनको यूट्यूब की तरफ से मिलता है और बहुत ही अच्छा है। और अल्लाह इनको कामयाब और करे, अल्लाह जी इनको कामयाब करे। और आपको इनका गोल्डन प्ले बटन कैसा लगा आपने हमें कमेंट्स में ज़रूर बताना है। और आप क्या चाहते हैं, क्या आप भी को भी ऐसा गोल्डन प्ले बटन मिले? तो आप लोग भी जो है अपने लिए अच्छे के लिए दुआ किया करें और अल्लाह से मांगा करें ऐसी वैसी चीज़ें, अच्छे अच्छे कॉन्टेंट्स बनाएं। क्या आप भी प्रगति वर्मा को देखते हैं? मुझे कॉमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। तो मिलेंगे इंशाल्लाह अगली वीडियो में। मेरे लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। और कमेंट्स में आपने हमें ज़रूर बताना है क्या आप भी प्रगति वर्मा के व्लॉग्स देखते हैं?